हो चुका था, तो CDI में भी हवा भी मारेंगे। इसको निकाल के मार देते हैं अच्छे से। अरे सब गीला हो चुका था, तो सब में हवा मारेंगे अच्छे से। इसका फ्लैग सब में हवा मारने की ज़रूरत है। अभी हैंडल लॉक के तार में भी हवा लगेगा, क्योंकि ये भी गीला हो चुका है। देखिए ये हो गया है, तो इसको जोड़ दिए हैं। अब चेकअप करते हैं कि करंट आता है कि नहीं। करंट नहीं आ रहा है। अब इसको CDI के पास से चेक करेंगे कि करंट आ रहा है कि नहीं। यहाँ से चेक करेंगे। अब सेम ये ब्लैक पे रेड है, सेम तार यहाँ पे होती है। ये देखिए ब्लैक पे रेड, ये देखिए। और इसमें से हम यहाँ से चेक करेंगे कि यहाँ तक करंट आ रही है कि नहीं। यहाँ तक करंट आ रही है, और यहाँ बोतल कॉइल के पास नहीं आ पा रही है। तो बोतल कॉइल का जो ST कॉइल है, ST कॉइल के तार में से चेकअप करते हैं उस तार में पहुंच पा रही है या नहीं। मेन तार यही है, और ये टूट चुका है। देखिए ये वाला है मेन। अब इसमें चेकअप करेंगे। देखिए यहाँ तक करंट नहीं आ रही है, इसका मतलब ये है कि CDI शॉर्ट हो चुका है। अब CDI इसमें लाते हैं और डालते हैं। तो फ्रेंड देख सकते हैं आप कि हमने इसमें CDI ले आकर के लगा दिया है। CDI हमारे पास एक पड़ी थी सेकेंड हैंड, वही लगाया हूँ। और ये देखिए करंट आ चुका है। ये देखिए करंट एकदम टकाटक आ चुका है। अब इसको जोड़ते हैं पिकअप कॉइल में। पिकअप कॉइल में थिम्बल नहीं है, थिम्बल जोड़ते हैं इसके अंदर, ताकि आसानी से उसमें लग सके। तो फ्रेंड देख सकते हैं इसमें ये फिट हो चुका है, और इसको थिम्बल को लगा देते हैं। ये थिम्बल हल्का लूज है, इसको टाइट करते हैं। इसको प्लास के मदद से इसको हल्का टाइट करेंगे। टाइट हो चुका है, इसमें लगा देते हैं। चलिए ये फाइनली लग चुका है। अब देखते हैं बोतल पिकअप कॉइल में करंट आता है या नहीं। ये देखिए करंट टकाटक आने लग गया। ये देखिए अब इसको प्लग को हम टाइट कर देंगे। हमारी गाड़ी एवरेज सही दे रही है। ये थोड़ी सफाई कर दें इसका। आरी का ब्लेड दो। तो इसका सफाई अच्छे से करना है, ताकि कोई डस्ट वगैरह ना रहे और हमें कोई परेशानी ना हो। देखिए अब इसको हम टाइट करेंगे, और उसके बाद में चेकअप करेंगे कि स्टार्ट होता है या नहीं।
ये टाइट हो चुका है। प्लग कैप लगाएंगे। कैप लगाने के बाद अब इसको हम स्टार्ट करके देखते हैं। स्टार्ट तो हो जाना चाहिए। ये हमारा गाड़ी स्टार्ट हो चुका है। तो फ्रेंड, ऐसी टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।